भाई देख सकते हो लाइट अपने घर में नहीं आ रही है, मीटर पे देखिए कोई लाइट नहीं है। और तो हम लोगों ने अपने समर्सिबल पंप को दूसरे के घर से लाइन लेके चलाया है। ये देख लीजिए, ये सप्लाई आ रही है बोर्ड पे, तो ये लगा हुआ है देखिए।